આજા સમાચાર તમારી ભાષામાં મેળવવા માટે ડાઉનલોડ કરો ગુજરાતી મિત્ટીની એપ ગુજરાતના દ્વારકામાં 23 જુલાઈના રોજ પ્રદેશમાં ભારે વરસાદ વચ્ચે એક મકાન ધરાશાય થયું હતું સૂત્રોના જણાવ્યા પ્રમાણે આ મકાન જૂના બાંધકામ વાળું હતું કાટમાળ નીચે ઓછામાં ઓછા બે થી ત્રણ લોકો ફસાયા હોવાની આશંકા છે બચાવ કામગીરી પૂરા જોશમાં ચાલી રહી છે અને વધુ વિગતોની રાહ જોવાઈ રહી છે सिक्स बटालियन एन की एक टीम सिक्स डी जो कि श्री बी बी प्रसन्ना कुमार न्डियारे कमांडेंट जीरो सिक्स बटालियन एन की एक टीम पहले से यहाँ डिप्लॉयमेंट थी प्री मानसून के लिए जैसे ही हमें सिविल प्रशासन के द्वारा इन्फॉर्मेशन मिलती है तो हमारी टीम तुरंत निकल जाती है और जैसे ही हम इंसिडेंट साइट पर पहुँचते हैं तो हम रेस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट करते हैं जिसमें हमें पता चलता है कि तीन बिल्डिंग तीन मंजिला बिल्डिंग क्लब हो गई है और उसमें दो से तीन विक्टी दमने की संभावना है तो हमारी टीम कंटिन्यू रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है जिसमें अभी कंटिन्यू ऑपरेशन चल रहा है कुछ दो तीन लोगो को अंदर फसने की खबर हो, हो, हो रही है अभी टीम ऑफ कंटिन्यू चल रहा है जैसे भी कोई और इन्फॉर्मेशन मिलती है आगे बताएं दो लड़की है वो अंदर फंसे हुए हैं अभी वो पुराना मकान है इसके लिए गिर गया था अब आप अभी से दुआ कर से दीबा ऐसी कुछ हो जाएगा सर उनकी आवाज भी आ रही है ऐसा ये लोग बता कर रहे हैं कि आवाज आ रही है आ रही है बोल रहे सब लोग बोल रहे हैं आवाज़ आ रही है मोबाइल भी अंदर था आवाज़ जा रहा है पर लेकिन कोई उठा नहीं रहा है अंदर पैसा मेरे को लगता है अच्छा होगा द्वार का दिश कीजिए आपके पास आपको जो मेरी बा है और मेरी दो बेटियां है अंदर दबी हुई अभी वो काम चल रहा है ऊपर से छः बजे वो उछिंदा ना गिरा ऊपर से ये हड़ंग से आवाज आया ऊपर से हम ऊपर थे उधर ये, बड़ी बेटी का पायल है छोटी बेटी का प्रीति है मेरी बा का नाम केसर बेहन है अभी क्या हो? कोई बात हुई उनसे? या। बात नहीं हो अभी वो बोल रहे है, वो जा रहा है थोड़ा थोड़ा वो निकाल रहे है अंदर से इंडिया काम चालू है सब्सक्राइब करो गुजराती बेल आइकॉन पर क्लिक तमाम वीडियो ने डायरेक्ट नोटिफिकेशन